Got a call from Amazon and they're saying that they have to leave the fridge. Friends बोल रहे थे भाई अगर तूने बाहर ऐसे ही छोड़ा फ्रिज दरवाजे के बाहर तो पक्का चोरी हो जाएगा। अब 8 मिनट में क्या फ्रिज चोरी हो सकती? 2 लाख रुपए की वॉशिंग मशीन। I don't know, there is no fridge here। तो भाई एकदम आते ही मेरी तो फट गई थी कि भाई फ्रिज चोरी हो गया। भाई आते ही मतलब आते ही 30,000 का फटका। अगलों ने बता रखा है कि क्या क्या रखना है इसमें। 550 का सोफा 50,000 मतलब। हेलो गाइस, वेलकम नमस्ते सत श्री अकाल। हम आ गए जापान नवे कर्च। तो भाई आज अभी मैंने शिफ्ट नहीं किया। अब मैं सारी चीज का मेजरमेंट लेने लगा हूं। तो फिर हमें शॉपिंग करने जाना है, लाइक बेड, वार्डरोब, वॉशिंग मशीन, फ्रिज, सोफे। देखो भाई कितने स्मार्ट लोग हैं। अभी मैंने यहाँ शिफ्ट नहीं किया बट अगलों ने मेरे बिना कुछ कहे खुद ही मेरे नाम की पर्चियां लगा दी। कालड़ा घंटी बजाओ घंटी खोलेगा जब मैं यहाँ बाहर हूँ तो चाबी मेरे पास है। ओके सो अब हम अंदर जाएंगे, हर चीज का मेजरमेंट लेंगे ताकि हम सारा कुछ खरीद सकें। मुझे काम पे जाना है और मैं बीच में से भाग के आया हूँ, लेट हो गया हूँ बट करना पड़ेगा ये भी। अब यहाँ पर हमें इस तरफ बीच में बेड लगाना है। यहाँ पर एक लैंप लगेगा, यहाँ पर भी एक लैंप लगेगा और यहाँ पर एक बड़ी सी पेंटिंग लगेगी हुसैन की, MF हुसैन की 5,000 यूरो वाली। मजाक कर रहा हूँ 20 रुपए वाली। और यहाँ पे मुझे लग रहा है कि हमारा फ्रिज आ जाएगा। तो भाई इसका माप लेना बड़ा जरूरी है और हमारी वॉशिंग मशीन कहाँ लगेगी वो देखना सबसे अधिक इस समय जरूरी है, क्योंकि वॉशिंग मशीन हमें खरीदनी है आज एंड हमें पता होना चाहिए कि पानी का हिसाब किताब किधर है। भाई यहाँ पे वॉशिंग मशीन का ने पानी का हिसाब किताब नहीं दिया क्या? ओके एनीवेज फ्रिज के लिए अनफ जगह लग रही है। हाँ भाई साड़ी किचन हैगी है चुच्ची जाई टोपी जाई एंड ये स्पेस भी जरा खाली है। आई थिंक यहाँ पर भी कुछ किया जा सकता है। और वॉशिंग मशीन बाथरूम में लगाई जा सकती है क्या, ये मैं सोच रहा हूँ। क्या यहाँ पर वॉशिंग मशीन आ सकती है? वेरी गुड मॉर्निंग, आई हैव टू नाउ शिफ्ट एंड दिस इज आज के दिन में पूरी शिफ्टिंग वी हैव टू फिनिश। सो वेलकम टू द अनदर वीडियो एंड we are now shifting the house and today आज हमें सारी shopping करनी है। We have to buy everything and then move there. The fridge is already there and उन्होंने मुझे phone किया सुबह Amazon से and then the fridge is there but I was not there, so I have to just now rush there so that because otherwise fridge चोरी हो सकता है। So I'm going there now, then update you. And today will be the most interesting day. We'll be shopping everything, देखा क्या क्या है and then we'll be packing everything into a car and bringing it to the new house. Another time I'm going to my new house and another beautiful woman drives me there. So, was ist dein Name bitte? Mein Name? Ja? Selvia. Selvia. Sevgie. Ah, Sevik. Ja, Sevgia. Okay. And she's also from Turkey and she is also another superwoman. Like she has 4 kids and she drives taxi and takes care of the kids. Wow. Und? Wie ist dein Tag heute? Wann hast du angefangen? 8 Uhr, okay. Cool. It's sehr gut, mit dir zu treffen. Super. Ja. So, this is my fortune that whenever I drive to my new home, some beautiful woman is driving me and she has a story. She's like, women are doing a job. Yeah. Cool. We just got a call from Amazon and they're saying that they have to leave the fridge right there. और मेरे friends बोल रहे थे भाई अगर तूने बाहर ऐसे ही छोड़ा फ्रिज दरवाजे के बाहर तो पक्का चोरी हो जाएगा। So we have just 8 minutes. अब 8 मिनट में क्या फ्रिज चोरी हो सकता है? I don't think so. So भाई मुझे टैक्सी लेके वहाँ पहुँचना है और वो ऑलरेडी फ्रिज वहाँ छोड़ के जा चुके हैं। अब 8 मिनट में कैसे चोरी हो सकता है यार? पता नहीं, आई डोंट नो। जे चोरी हो गया ना फिर तो स्यापा पै जू साड़ा 30,000 रुपए का पक्का ठा हो जू। ओह शिट, बट आई डोंट थिंक कि कोई 8 मिनट में फ्रिज चोरी कर सकता है। लेट्स सी। Guys, I just reached here from the taxi and I paid her the bill. There's no fridge. ये मेरा घर है भाई। अब यहाँ की चाबी तो मेरे पास है। There's nothing like anyone can enter here. So I don't know. There's no fridge here. शायद पता नहीं उन्होंने कहाँ पे रखा है। Maybe I don't know. But इसकी चाबी तो मेरे पास है। इसके अंदर तो कोई रख नहीं सकता। एक बार अंदर चलते हैं। But अंदर कोई कैसे रख सकता है जब चाबी I don't know, या तो उन्होंने किसी से खुलवाया है और अंदर रखा है, पता नहीं भाई। समझदारी, मुझे लगा सड़क पे रख के चले गए बट उन्होंने अंदर रखा है। मुझे लगा चोरी ना हो गया होगा। भाई एकदम आते ही मेरी तो फट गई थी कि भाई फ्रिज चोरी हो गया। भाई आते ही 30,000 का फटका, बट ऐसा नहीं हुआ है। इट्स राइट हियर, सो इट्स फ्रॉम बोमान। मतलब ये सस्ते वाला मैंने फ्रिज खरीदा है भाई, 30,000 का है। मतलब महंगा ज्यादा क्या करना। एंड इट्स नॉट सो ह्यूज, आई गेस इट्स जस्ट फाइन। इट्स जस्ट मतलब मेरी हाइट से भी छोटा है ये तो। आई गेस शुड बी ओके, लेट्स सी। करो मेहनत। आ गया भाई सस्ता वाला फ्रिज अंदर ते अपनी जगह ते पै गया। चला हुण ਇਹਦੇ ਬਾਅਦ ਚ ਖੋਲ ਖਾਲ ਕੇ ਔਨ ਕਰ ਲਾਂਗੇ। ਹਲੇ ਇਹਨੂੰ ਪੈ ਰਹਿਣ ਦਿਓ ਇਦਾਂ ਹੀ। ਕਿਉਂ ਬਈ? ਕੂਲ ਭਾਈ। ਮਿੱਠਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਮੀਂਹ ਸੱਜਣਾ ਤੇ ਲੈਣਾ ਕੀ ਤੇ
देना की सजना। बाकी सारा सामान भी चक ली जो अपना है, पता चले फ्रिज ते आ गया, बाकी सामान दूजा कोई चक के ले गया। ये है भाई मास बांड। गैस करो ये क्या है, और जरा लिख के बताओ क्या है, ये क्या हो सकता है। ये अभी आपको पता चलेगा कि ये क्या है। कोई भी सामान गलत जगह पे ना रखें, सही जगह पे सामान को रखने का प्रयास करें। ये है मास बॉन्ड। मास बॉन्ड क्या लगता है आपको क्या है ये? गैस। देखो भाई ये है मास बॉन्ड। मास बॉन्ड यानी कि मेजरिंग टेप, समझे? तो जिन्होंने गैस कर लिया अच्छी बात है, कमेंट्स में लिख दिया अच्छी बात है। ये जर्मन पुराने जमाने की मास बॉन्ड है। देखो भाई यहाँ से यहाँ तक अपने को आराम से मिल रहे हैं 60, तो यानी कि वॉशिंग मशीन फिट हो गई लगता है, फिट हो जाएगी लगता है बस। क्योंकि वॉशिंग मशीन की ही हमें चिंता थी कि वॉशिंग मशीन लगेगी या नहीं लगेगी, क्योंकि कपड़े कौन धोएगा? मामा तो दिल्ली रहता है। आ देखो सामने भी आके 60 मतलब इधर तक आएगी भाई। जहां तक ये पूरा वॉशिंग मशीन का मैंने चक्कर बना दिया, पूरा वॉशिंग मशीन ऐसे ही फिट होगी। ये है इस मास बांड के फायदे। ऑलराइट, और अब वॉशिंग मशीन फिट कहाँ होगी ये हमेशा से चर्चा हो रही थी। तो आई थिंक उसका जो म्यूल वेस्ट है वो यहाँ जाएगा, मतलब बाकी का पानी, डर्टी वाटर एंड फ्रेश वाटर इथों लेना पऊगा। आई गेस दिस इज द फ्रेश वाटर टैप एंड दिस इज लाइक द वेस्ट वाटर। सो आई थिंक शुड वर्क एंड दिस इज फॉर द कनेक्शन। सो लगता परफेक्ट है वैसे। आई थिंक दिस इज द प्लेस फॉर द वॉशिंग मशीन, क्योंकि सोफा हमने ऑलरेडी खरीद लिया है सस्ते वाला। हाँ भाई सोफा भी सस्ता ही है भाई वैसे तो। 200 है तो भाई 200 यहाँ पर सोफा फिट हो गया समझो। और जो हमारी कूल क्लाइडर श्रांक मतलब होती है भाई जो वार्डरोब होती है। वार्डरोब मैं सोच रहा हूँ कि इस दीवार पे लगा दी जाए, और ये दीवार की अब हम चौड़ाई नापेंगे 115 हैगी है ते इत्थे मतलब क्लाइडर श्रांक आराम नाल फिट हो गई। ते उस पासे जो अपना आ गया भाई बेड, सेंटर से बेड वैसे मेरा बना कि सेंटर में रखा जाए, वहां पर एक कुछ और छोटा सा। वैसे तो ये अच्छा है कि ये यहाँ से यहाँ तक भी 93 92 है, और जो मैंने देखी है क्लाइडर श्रांक, जो मैंने वार्डरोब देखी है वो भी 90 के करीब है। आई थिंक काम बन जाना चाहिए। तो भाई मौसम बढ़िया हुआ पड़ा है, थोड़ी थोड़ी मीठी मीठी बारिश हो रही है, हमने नाप नूप ले लिए हैं। और जो वॉशिंग मशीन है वो अपने पास 3 ऑप्शन है, या तो अपन बॉश की ले लें, या फिर मीलर एक जर्मन ब्रांड है, बहुत ही एक्सपेंसिव ब्रांड है। मतलब उसकी वॉशिंग मशीन 2 लाख रुपए की है, 2 लाख रुपए की वॉशिंग मशीन। और जो मैं ले रहा हूँ दैट इज वॉशिंग मशीन मिड ट्रॉकना, यानी कि ड्रायर के साथ, तो वो 2-2.5 लाख रुपए की सिर्फ वॉशिंग मशीन है। बट मैंने भी डिसाइड नहीं किया, हो सकता है मैं सस्ती LG की लूंगा 40,000 वाली, या 50,000 वाली बॉश की, या फिर 2 लाख वाली मीलर। मेरा बिल्कुल अच्छा नहीं है कि पैसे बर्बाद करने दी, जिन्ना जल्दी जिन्ना सौखे च काम निपट जाए बढ़िया। बट फिर भी, या फिर पुरानी मिल भी तो मिल सकती है, तो पुरानी मिल की तो बताएंगे भाई कितने की मिली है ना। और यहाँ पर एक और हमारी भाई आइटम आ जाएगी। आइटम मतलब श्रांक मतलब वार्डरोब, कोई भी मतलब जूते फूते रखने के लिए वैसा कुछ आई एम थिंकिंग है ना। क्या मिठा मिठा पई जावे मी सजना, लेना की ते देना की सजना। भाई अब ये पैकिंग का जो मामला है, पत्ते की पैकिंग, अब मैं सोच रहा हूँ भाई पैकिंग इसकी खोली कैसे जाए, क्योंकि पैकिंग खोलने के लिए तो इसको उल्टाना पड़ेगा। उल्टाऊंगा मैं अकेला? नो नॉट पॉसिबल। या तो इसकी पैकिंग मुझे फाड़नी पड़ेगी, और पैकिंग फाड़ दी और कुछ समस्या आ गई इसमें पप्पू में, तो फिर इसको देखेगा कौन, इसको वापस कैसे लेके जाया जाएगा? प्रश्न चिन्ह खड़े हो चुके हैं हमारे सामने। ओ थे ओ मैं गया मिठा मिठा पई जावे मी सजना, लेना की ते देना की सजना। जेड़ा तू खाया जेड़ा हंडाया जेड़ा चुराया जेड़ा कमाया, सारा रहना ऐथे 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 रहना। जब हम आ गए हैं शांत मेट्रो स्टेशन में, और सामने दूर से आ रही है ट्रेन हमारी। मेट्रो स्टेशन की इतनी शांति होती है ना, बंदे को पता नहीं लगता पे जो बड़े नाल गल कर रहे हैं, किसी नाल गल कर रहे हैं। चलो भाई यहाँ से हम जाएंगे सीधा यहाँ से हम जाएंगे भाई आइकिया में। हम देखेंगे कि हमें जो वार्डरोब लेना है, ये सब लेना है, वो सब लेना है, छोटी मोटी चीज़ें और वार्डरोब, उनका माप लेंगे। और क्योंकि हमने माप बॉन्ड से नाप ऑलरेडी ले लिया है घर का, वहाँ पे देखेंगे और पिक करेंगे। तो गाइस हम आ गए हैं अब IKEA पे। सच अ बिग स्टोर, यू नो, जस्ट मेरे पीछे है। स्टोर इतना बड़ा लग रहा है ना, जैसे कि भाई कोई किला सा हो बड़ा। इट्स सो ह्यूज, ब्लडी हेल। मतलब मुझे लग रहा है कि ये पूरा स्टोर घूमने में और एक एक चीज़ देखने में कितना टाइम लग जाएगा यहाँ पे। एक्चुअली वेरी ह्यूज। और मुझे भी नहीं पता कि इसकी एंट्रेंस नॉट आउसगांग। Dieser Tour darf nicht verstellt werden। यही कह रहे हैं पहले भाई, इसको यूज़ ना करो, जैसा कि मुझे लगा था कि ये आई थिंक फ्रॉम द अदर साइड। इतना बड़ा स्टोर है ना, मतलब ये मेरी चल के अभी ऐसी होने वाली है मुझे लग रहा है। तो यहाँ पर गाड़ी होना इज़ अ मस्ट। कुछ लोग कहते हैं नहीं होनी चाहिए, होनी चाहिए, बट अभी फिलहाल नहीं है भाई। इधर से है रास्ता। तो अब हम आ गए हैं IKEA में, तो चेक करना शुरू कर दिया सामान। दिस इज़ 259 यूरो। तो भाई सस्ता तो नहीं है इतना आई थिंक IKEA।
ਇੰਨਾ ਵੀ ਚੀਪ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਹਲੇ ਉੱਥੇ ਚੇयर पई थी दैट वाज 50 यूरोस मतलब 50 यूरोस मोर देन दैट 5000 की चेयर खाना खुना ही खा लेंगे मुझे लग रहा है यहाँ पे अगलों ने बता रखा है कि क्या क्या रखना है इसमें तो ये है भाई ये 7 यूरो का ये खाली ये बैग है लाइक इसमें सामान एक्स्ट्रा रखने के लिए और ये जो पूरा का पूरा फ्रांक है मतलब पूरा का पूरा वार्डरोब है दैट इज फॉर 390 लिटिल एक्सपेंसिव दो आई एम लुकिंग फॉर समथिंग अंडर 200 मतलब 20,000 के अंदर अंदर होना चाहिए जो होना चाहिए तब फायदा है अपने को अदरवाइज नहीं खाना वाना खा सकते हैं चाय वाय पी सकते हैं बड़ा तगड़ा स्टोर बनाया है यार उनका स्टोर ही अपने आप में बड़ा ज़बरदस्त है और यहाँ पे बच्चों के खेलने के लिए जगह भी बनाई हुई है भाई वाह तो अपने अपने एक टूर है यार मतलब क्या स्टोर है ओह माय गॉड क्या खाने का मस्त यार जुगाड़ है यहाँ पे तो देखो भाई खाने पीने के क्या क्या हिसाब किताब है सुका फ्राई कोला श्वार्ट्स योहानिस पेगर भाई सब कोला शोला जो भी पीनी हो लेट्स चेक आउट की खाने में क्या क्या है काम तो होता रहेगा पहले खाना तो देखें भूख भी लगी हुई है वैसे सही बात है यार अभी तक मैंने सिर्फ एक स्ट्रॉबेरी का शेक पिया हुआ है और कुछ भी नहीं मैंने पिया खाया ओह क्या तगड़ा ब्रेकफास्ट है भाई ये देखो भाई यहाँ से लाइन शुरू हो रही है और यहाँ तक है देखा इतना काम कर दी है यहाँ तक कॉफ़ी शॉफ़ी लेनी है तो भाई जितनी मर्जी तरह की कॉफ़ी वाओ दिस इज़ नाइस प्लेस मैन हम आप जरा कम का कम कर ली क्योंकि ये सब इंटरनेशनल खाना जरा अभी मेरे को चलेगा नहीं देखो भाई सोफ़ा 550 का सोफ़ा 50,000 मतलब ये 750 का या अच्छा ये छोटा है ये बड़ा है महंगा है भाई सामान इन्होंने सामान थोड़ा जा महंगा है सेक्सी जो शीशा भाई नाइस भाई आ गया देखो ये हमारा शाम अरे यही तो मैंने देखा था ऑनलाइन 129 रुपये का मतलब 129 यूरो का यार बट इट्स नाइस यार मतलब काम चला हुआ है भाई सामान काफ़ी आ हुआ और देखो बेड कितने का यहाँ बेड 368 रुपये का भाई और ये लाइट जी लगी है इतनी कर्टन खुद ही यहाँ पे लगा लूँ ऐसे वॉशरूम में ये भी मुझे लेने हैं because there is no curtain in my bathroom so she told me like if we like this one the shrunk that I like we can just take this number down we can go to the area of where it is stored yeah and we can just say मतलब we can just take it out ourselves and take it home and pay and take home yeah मुझे लग रहा था कि यहाँ पे और wardrobe नहीं है but she's saying that there are so many so मैंने मिस कर दिया बहुत बड़ा है स्टोर और इतना ऑटोमेटिक है ना मतलब पूरा का पूरा जो wardrobe है आप खुद बस नंबर डायल करो और वहाँ पे निकालो ले जाओ ये है भाई 652 भाई मुझे लगता है जहाँ गलती से बंदा पहली बार पहुँच जाता है ना वही सही जगह होती है तो सब महंगी हैं यार 339 ये भी अच्छी है बट माई बजट इज जस्ट स्टिल 200 से ज़्यादा तो मैं नहीं दूंगा आई थिंक फ्रांक के लिए आई डोंट लाइक टू स्पेंड सो मच ऑन दिस फ्रांक एंड ऑल बिकॉज उसकी जरूरत ही नहीं है बहुत सारी ऑप्शन हैं बट अनु चाहिए कुछ सस्ता हाथ देखो आगे ना गल पे ओह वाओ 999 200 रुपये हो गया काम वेरी नाइस ਇੱਥੇ ਦੇਖੋ ਇਹ ਲਟਕਿਆ ਜਿਹਾ ਵੀ ਹੋਇਆ ਆ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ ਐਵੇਂ ਮੈਂ ਆਨਲਾਈਨ ਹੀ ਦੇਖਿਆ ਸੀਗਾ ਦੈਟਸ ਨਾਈਸ ਓ ਵਾਓ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਰੀਅਲੀ ਨਾਈਸ 119 ਆਰ ਯੂ ਸੀਰੀਅਸ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬੜਾ ਛੋਟੀ ਹੈਗੀ ਥੋੜੀ ਜੀ ਬਟ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੰਮ ਤੇ ਸਾਡਾ ਚੱਲ ਜੂ ਨੋ ਆਈ ਥਿੰਕ ਇਟਸ ਰੀਅਲੀ ਸਮਾਲ ਬਟ ਫਿਰ ਵੀ ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਤੇ ਸਰ ਜੂ ਓ ਵਾਓ 199 ਦੀ ਆ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ ਯਾਰ ਇੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ਼ਤਾਂ ਤੇ ਵੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ ਬਈ ਕਿਸ਼ਤਾਂ ਤੇ